डिजिट कैसे निकालेंगे? अगर नंबर सिंगल गिवन है, ठीक है, राइट मोस्ट डिजिट इज द यूनिट प्लेस। दो नंबर गिवन है तो किस तरह से निकालेंगे? तीन गिवन है तो किस तरह से निकालेंगे? चार है, मोर देन टू है तो हेलो एवरीवन, लेट्स डिस्कस वन मोर इम्पोर्टेंट टॉपिक फॉर योर एग्जाम यूपीएससी सी सेट। ओके, एंड दैट टॉपिक इज यूनिट डिजिट। ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल विल डिस्कस दैट हाउ टू फाइंड द यूनिट डिजिट इफ यू आर गिवन विद अ सिंगल नंबर। ओके, एंड आफ्टर दैट वी विल डिस्कस वेन एवर यू आर गिवन विद मोर देन वन नंबर्स एंड यू हैव टू फाइंड वट द यूनिट डिजिट इन देयर प्रोडक्ट। सो हाउ कैन यू फाइंड इट? ओके, सो लेट्स स्टार्ट विद द यूनिट डिजिट। सो लेट्स से यू आर गिवन विद अ नंबर and your number is 769325. That is your number. Okay, so in that number, the digit which is on the rightmost side, that is what, that is the digit 5. Yes, so this is known as unit digit. This is what, this is known as unit digit. Okay, or sometimes you can say this is ones digit. Yes, or ones place. Yes, at ones place. This is known as what? For your further information, you can say that is tens place. Yes, tens digit. Next one, that is what? That is hundreds. Hundreds digit. Yes. Nine is what? You can say that is thousands. Yes. And then 10,000, then 100,000, and so on. Okay. So these are the naming of your positions of digit. Yes. So you can say 5 is what? The rightmost digit, which is known as the unit digit in your number. Getting it? So for example, let's say if you are given with this number, let's say you are given with this number 39878. So which one is what? The unit digit. So you can say this rightmost digit, that is known as the unit digit. Yes? Unit digit. Okay? So now it's okay with the one number. If you are given with the single number, so how to find the unit digit of that number? Yes. Now, sir, let's discuss if you are given with more than one numbers and you have to find the unit digit in their product. Okay. So to understand this concept, first of all, we will discuss that how we multiply our two numbers. Okay. In that process, we will discuss that how to find the unit digit in the multiplication of two numbers or more than two numbers. Yes. So let's take one situation. Let's say you have two numbers, 36 and 543. Okay. Aur hame karna kya hai? We have to find the unit digit in their product. So sir, when you multiply them, so you'll get what? 543 into 36. Yes. So you have to do what? You have to find the unit digit of this product. Yes. So, ध्यान से देखिए, मल्टीप्लाई कैसे करते हैं हम? सबसे पहले 6 से मल्टीप्लाई करेंगे इस नंबर को, दैट विल बी व्हाट? 3258. यस, अब क्या किया आप, यहां पे क्रॉस लगाते हैं, यस, या जीरो रखते हैं, ठीक है, यहां पे क्रॉस लगाते हैं, और फिर क्या करेंगे, इस नंबर को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, सो दैट विल बी ओके, और अब इनको एड कर देंगे, दैट इज 8. Yes or no? That's your value. Got it? Yes or no? That is my final number. So, sir, in this product, what is the unit digit? That is my unit digit. That is my unit digit. Okay? And if you observe, you are getting your unit digit by multiplying only the unit digits of your number. Yes or no? कैसे मिल रही है unit digit? 543 को 36 से multiply करते हैं, तो unit digit जो आएगी वो कैसे आएगी? 6 into 3. इसको multiply किया 18, 1 carry हो गया, ठीक है? तो क्या मिलेगा हमें? 8. ओके, इसके बाद क्या हो गया? इसके बाद तो cross चल जाएगा. मान लो एक और number होता तो यहाँ पे दो cross होते, फिर से numbering होती. Yes? तो इसका मतलब जो यूनिट प्लेस है वो सिर्फ और सिर्फ इसी नंबर से आ जाएगा. और ये नंबर मेरा कहां से आ रहा है? ये नंबर आ रहा है मल्टीप्लीकेशन ऑफ द यूनिट डिजिट ऑफ दिस नंबर एंड
दिस नंबर यूनिट डिजिट ऑफ द 543। तो इसका मतलब सर जब भी प्रोडक्ट हो रहा होगा तो जो यूनिट डिजिट है वो कैसे निकलेगी, दैट विल बी यूनिट डिजिट ऑफ द प्रोडक्ट ऑफ द यूनिट डिजिट्स ऑफ योर नंबर। ये सुन लो, इसका मतलब इफ वी हैव दिस क्वेश्चन, इफ वी हैव दिस क्वेश्चन फाइंड द यूनिट डिजिट, लेट्स से क्वेश्चन इज फाइंड द यूनिट डिजिट इन दिस प्रोडक्ट 3, 4, 9, 6, 7, 8 इंटू 2, 5, 4, 3, 7। नाउ टेल मी व्हाट विल बी द यूनिट डिजिट इन दिस प्रोडक्ट। सो यूनिट डिजिट कैसे निकालेंगे, बस यूनिट डिजिट को मल्टीप्लाई कर लो, दैट विल बी व्हाट, 8 इंटू 7 इज 56। नाउ व्हाट इज द यूनिट डिजिट ऑफ 56, दैट इज 6। यस, सो इट मींस व्हेन यू फाइंड द प्रोडक्ट ऑफ दिस सो यू विल गेट यूनिट डिजिट एज 6। सो 6 इज माई आंसर, गेटिंग इट, सो दैट 6 इज माई final answer. Okay, similarly let's say you have more than two numbers, so let's take the situation here. So sir, next example, let's say you have to find the unit digit in this. Your example is 3437 into 96 into 73 into 24 into 26. Okay, let's say this is the product and you have to find the unit digit in this product. Okay, so kaise nikalenge unit digit? So sir, sabse pehle agar main in dono ka product karta to iski unit digit kya aayegi? Sir, unit digit will be just multiply the unit digit of these numbers, that is 7, 6, 42. So iski unit digit kya hai? 2, hai na? Ab jo bhi number aayega uski unit digit 2 aayegi. और अब इस नंबर को मैं 73 से मल्टीप्लाई करता तो क्या मिलेगा मेरे को यूनिट डिजिट में? यूनिट डिजिट में मिलेगा सर 3 into 2, दैट इज 6। यस, अब इसके यूनिट डिजिट को मैं 24 की यूनिट डिजिट से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या मिलेगा? 6, 4, 24, तो यूनिट डिजिट फिर से 4। ठीक है, अब इस 4 को फिर से 26 से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या मिलेगा मेरे को? 24, सो यूनिट डिजिट फिर से 4। सो फाइनली यूनिट डिजिट कितनी आ जाएगी? 4 आ जाएगी ना। तो क्या कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ यूनिट डिजिट्स को मल्टीप्लाई करते हुए, यूनिट डिजिट रखते हुए उसको बार बार चेक करते जा रहे हैं। जैसे कि 7 into 6, 42, यूनिट डिजिट इज 2, 2 into 3, 6, ओके, सो 6 इज इटसेल्फ अ यूनिट डिजिट हियर, ओके, 6 into 4, दैट इज 24, नाउ इन 24, 4 इज द यूनिट डिजिट, नाउ सर 4 into 6, दैट इज 24, अगेन यूनिट डिजिट इज व्हाट? 4, दैट्स माई फाइनल आंसर, ओके, सो यू कैन फाइंड नाउ यूनिट डिजिट इन product of any number of terms using this method. Okay? तो अब हमें क्या समझ आया? How to find the unit digit in single number? How to find the unit digit in the product of more than two numbers or product of two numbers? Okay? अब बात करते हैं, कभी कभी question इस तरह के दिखते हैं. Find the unit digit in 237 पावर 98, ओके, अब इसमें हमें यूनिट डिजिट बतानी है, ठीक है, 237 पावर 98, फाइंड द यूनिट डिजिट इन दिस। तो यूनिट डिजिट कैसे निकालेंगे? सबसे पहले अगर आप देखें पिछले ही मेथड से तो क्या मिलेगा, इसका मतलब है 237 into 237 कितने टाइम्स? 98 टाइम्स, यस, दैट इज हाउ मेनी टाइम्स? दैट इज 98 times. Okay? Now, sir, if this is for 98 times, so you are doing what? You have to do 7 into 7, that's 49, unit digit is 9. Then again with 9 into 7, that is 63, again 3. Okay? Then again 3 into 7, that's 1. Yes? And so on. But it is what? It is time consuming. You cannot multiply 98 times like this. Okay? So we have some methods here. So that method is what? That method is, now sir, whenever you are multiplying some important points here, okay, that is what? Let's say you have some number and what are the possible, you can say digits, what are the possible digits at the unit place for that number? Either 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 or 9.
Yes, whenever you have this kind of situation in which you have one number raised to power some other number, so you are doing what? You are multiplying the unit digit again and again. Yes or no? Unit digit again and again, and you are getting your unit digit. Okay? तो अब हम चेक करते हैं कि अगर यूनिट डिजिट जीरो होती, ठीक है, तो जीरो को एक बार मल्टीप्लाई करेंगे तो जीरो ही आएगा यूनिट डिजिट, दो बार करेंगे तो भी जीरो ही आएगा, है ना। जीरो पावर वन इज व्हाट? जीरो। जीरो पावर टू इज व्हाट? मतलब दो बार करेंगे तो भी जीरो ही आएगा, एंड सो ऑन। ठीक है, तो इसमें तो हमेशा यूनिट डिजिट जीरो ही रहेगी, ठीक है ना। यूनिट डिजिट क्या रहेगी? जीरो ही रहेगी। अगर वन होता, वन की पावर वन, वन की पावर टू, दैट इज अगेन वन। सो सर, अगर यूनिट डिजिट में वन है तो भी नंबर क्या आएगा आपका पावर्स में, जो भी नंबर है, मान लेते हैं कि अगर यहाँ पे होता 31 पावर एनी नंबर 735, लेट्स से, सो यूनिट डिजिट क्या आएगी? वन ही आएगी, क्योंकि 31 में जो यूनिट डिजिट है वो वन, और उसको कितनी बार मल्टीप्लाई करते जाना है? 735 टाइम्स। ओके, सो यू विल गेट वन। ठीक है, नेक्स्ट इज व्हाट? लेट्स से यूनिट डिजिट इज टू, देन व्हाट विल हैपन? So, एक बार मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब एक बार है तो टू आएगा, दो बार मल्टीप्लाई करेंगे तो यूनिट डिजिट फोर आ जाएगी, तीन बार करेंगे तो क्या आ जाएगी? एट आ जाएगी, चार बार करेंगे तो क्या आएगी? 16 होता है तो 6 आ जाएगी, फिर से सर अगर पांच बार करेंगे तो क्या आ जाएगा? 32, विच इज टू अगेन। अगर सात बार, छह बार करेंगे तो क्या आ जाएगा? 64। यस, दैट इज व्हाट? फोर। सो यू कैन ऑब्जर्व नाउ योर पैटर्न इज रिपीटिंग अगेन एंड अगेन। यस, 2486, 2486, 2486, एंड सो, है ना। तो यहाँ पे हर चार के बाद क्या मिलना शुरू हो जाएगा? हर चार पावर के बाद वापिस से पैटर्न रिपीट होगा। क्लियर? सिमिलरली थ्री के बारे में देखते हैं, अगर थ्री पावर वन करेंगे तो क्या है? थ्री। थ्री पावर टू, थ्री थ्री इज नाइन, थ्री पावर थ्री दैट इज 27, सो सेवन। थ्री पावर फोर दैट इज 7 × 3, मल्टीप्लाइंग विथ थ्री ना, सो 7 × 3 = 21, सो यूनिट डिजिट इज वन। यस, सो अब वापिस से रिपीट करेगा, थ्री पावर फाइव इज 3, 3 power 6 is 9, okay, and so on. So, ये भी कितने बार रिपीट कर रहा है अपने आपको? 4 के बाद, ठीक है, 4 के बाद, okay? So, similarly, for the 4, let's say sir, 4 power 1, that is 4, 4 power 2 is 6, 4 power 3 is, you can say 6 4s, then 4, 4 power 4 again, 6, okay? So, हर 2 के बाद रिपीट करेगा, clear है? हर दो के बाद रिपीट करेगा अपने आप को। ओके, नेक्स्ट इज व्हाट? नेक्स्ट, 5 पावर 1 इज 5, 5 पावर 2 इज 25, सो यूनिट प्लेस इज 5। सो हर टाइम ही यूनिट प्लेस क्या रहेगा? एवरी टाइम योर यूनिट डिजिट इज व्हाट? 5। ओके, नेक्स्ट वन इज व्हाट? नेक्स्ट वन इज 4 6, लेट्स से 6 पावर 1 दैट इज 6, 6 पावर 2 दैट इज 36, सो 6, 6 पावर 3 अगेन यू कैन से 6, सो यू कैन से अगेन। अगर आपकी यूनिट डिजिट 6 है तो हर टाइम ही क्या मिलेगा आपको? पावर करने में 6 ही मिलता रहेगा, ठीक है। 7 में देखते हैं, 7 पावर 1 7 मिलेगा, 7 की पावर 2 है तो 49, यूनिट प्लेस कितना मिलेगा? 9। ओके, 7 पावर 2 49, 9 मिलेगा। 7 पावर 3 में यूनिट डिजिट क्या आएगी? 9 × 7 = 63, तो 3 आ जाएगा। यस, yes? पावर 4 करेंगे तो कितना आ जाएगा? 3 × 7 = 21, सो 1 आ जाएगा। फिर से रिपीट करना शुरू करेगा, 7 पावर 5 इज व्हाट? यूनिट प्लेस इज 7, 7 पावर 6 इज व्हाट? दैट इज अगेन 9। सो हर 4 के बाद यूनिट डिजिट अपने आप को रिपीट करना शुरू करेगी, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट इज 8, 8 पावर 1 इज 8, 8 पावर 2 दैट इज 64, सो 4, 8 पावर 3 दैट इज 2, 8 पावर 4 दैट इज 6, 8 पावर 5 दैट इज 8, एंड सो ऑन। यू कैन से हर चार के बाद फिर से ये क्या कर रहा है अपने आपको? रिपीट करेगा, ठीक है। यहां भी क्या कर रहा था? हर चार के बाद। गॉट इट? ये चीज क्लियर हुई। 9 में क्या होगा? 9 में 9 पावर 1 इज 9, 9 पावर 2 इज 1, यस, 9 पावर 3 अगेन 9। ओके, सो हर 2 के बाद क्या करेगा? अपने आपको फिर से यूनिट डिजिट में रिपीट करना शुरू करेगा, ठीक है। 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ओके, ऑल द टेन्स आर हियर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ऑल द 10 डिजिट्स आर हियर, ओके। इनका यूज कैसे करेंगे? अब सबसे पहले समझ लीजिए, अगर यूनिट डिजिट जीरो है
तो सर कितनी बार भी मल्टीप्लाई करते जाए उस नंबर को आपकी यूनिट डिजिट जीरो ही आएगी। अगर यूनिट डिजिट वन है तो उस नंबर को कितनी भी बार मल्टीप्लाई करें यूनिट डिजिट वन ही आएगी। अगर आपका नंबर की यूनिट डिजिट टू है तो वो डिपेंड करेगा, अगर ऐसा कुछ है कि टू पावर वन तो टू ही आएगा, अगर दो बार हुआ है तो चार आएगा, तीन बार हुआ है तो यूनिट डिजिट एट आएगी, चार बार हुआ है तो यूनिट डिजिट सिक्स आएगी। ओके, और उसके बाद फिर से पांच छह सात, फिर से क्या आएगी आपकी यूनिट डिजिट 2486, 2486, इसी तरह लूप में चलती रहेगी। ठीक है ना, यहाँ पे अब 3 पावर 2 में 9 आएगा, 3 पावर 3 में 7, 3 पावर 4 में 1, इसका मतलब फिर से क्या हो जाएगा, 4 के बाद फिर से लूप बनना शुरू होगा। ठीक है, हर 4 के बाद लूप बनेगा। ठीक, सिमिलरली यहाँ पे होगा, सिमिलरली 5 में यूनिट प्लेस हमेशा 5, 6 में यूनिट प्लेस हमेशा से 6 रहेगा, 7 में फिर से 4 के बाद रिपीट करेगा, 8 में फिर से 4 के बाद और 9 में 2-2 के बाद रिपीट करेगा। ठीक है, अब इसको समझते हैं कि सर ये काम कैसे करेगा। ओके, इसको समझते हैं। ठीक है, तो यहां पे ध्यान से देखें क्वेश्चन क्या गिवन है। क्वेश्चन है 237 टू द पावर 98। ओके, और हमें बताना है कि व्हाट विल बी द यूनिट प्लेस, यूनिट डिजिट, व्हाट विल बी द यूनिट डिजिट। तो कैसे पता करेंगे यूनिट डिजिट? सर मैंने देखा 237 पावर 98। अच्छा, एक चीज और इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, दीज नंबर्स आर नॉट एग्जैक्टली इक्वल, दीज आर व्हाट, दीज आर टॉकिंग अबाउट दी, वी आर टॉकिंग अबाउट हियर द यूनिट प्लेस। ओके, दीज आर द यूनिट डिजिट्स। ओके, यूनिट डिजिट्स, गेटिंग इट, वी आर टॉकिंग अबाउट व्हाट, वी आर टॉकिंग अबाउट द यूनिट डिजिट्स एट दिस पोजिशन। ओके, सो सर ये कह रहा है हमें कि 237 पावर 98, इसमें आपके यूनिट डिजिट क्या होगा, तो कैसे पता करें? सर 237 ओके, 237 कितनी बार आएगा, 98 टाइम्स। ठीक है, 98 टाइम्स, कितने टाइम आएगा, 98 टाइम्स। और इसकी यूनिट डिजिट डिसाइड भी कौन करेगा, इसकी यूनिट डिजिट डिसाइड करेगा 7, है ना, 7 की पावर बेसिकली 98। ठीक है, वही तो यूनिट डिजिट डिसाइड करेगा। अब 7 की पावर 98, अगर आप देखें 7 में रिपीटेशन कितने के बाद हो रहा है, 7 में जो रिपीटेशन है वो 4 के बाद हो रहा है, मतलब हर 4 के बाद आपकी प्लेसेस सेम आना शुरू होंगी। इसका मतलब अब मैं क्या करूंगा, यहां पर 4-4 के कॉम्बिनेशन बनाते रहूंगा, तो इन 4 का मान लेते हैं कि यहां पे 4 आ गए, तो इनकी जो यूनिट प्लेस है ये कितनी आएगी, 1 आएगी। हाँ कि ना, ये 1 आएगी ना, यूनिट प्लेस कितनी आएगी, अगर 7 पावर 4 देखो तो उसकी यूनिट डिजिट 1 होगी। यस, सिमिलरली जो नेक्स्ट 4 होंगे उनकी भी यूनिट डिजिट 1 होगी। ओके, ठीक है ना, तो इसका मतलब मैं 98 को अगर 4 से डिवाइड करूं तो क्या मिलेगा, रिमाइंडर चेक करूंगा, क्या मिलेगा, रिमाइंडर, रिमाइंडर मैंने देखा सर 2 है। ठीक है, तो 24 टाइम्स क्या हो जाएगा, 4-4 के पेयर बनेंगे, 237 के 4 पेयर, 237 के 4 पेयर एंड सो ऑन। ठीक है, तो उन 24 पेयर्स में जो यूनिट डिजिट होगी सब में वो कितनी होगी, 1 1 1, और इस तरह करते करते 1। ठीक है, अब बचेंगे कितने एंड में, 2 नंबर बचेंगे। ठीक है, दो बार मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या मिलेगा मुझे, यूनिट डिजिट पे 9 मिलेगा, सो दैट विल बी 9, यस और नो, 9 मिलेगा। सो सर अगर ये 9 मिलेगा तो अब मुझे क्या मिलेगा, ये प्रोडक्ट दैट विल बी 9 सर, यस। सो इसका मतलब इस प्लेस में जो यूनिट डिजिट आएगी इस पर्टिकुलर नंबर में, ये यूनिट डिजिट क्या होगी, 9। ठीक है, यूनिट डिजिट विल बी व्हाट, यूनिट डिजिट विल बी 9। ओके, अब इसका मेथड कैसे करेंगे सर, सबसे पहले आप देखेंगे कि यूनिट डिजिट क्या है आपके नंबर की और उसकी पावर क्या दे रखी है पूरे नंबर। सर मैंने देख लिया पावर 98 है और यूनिट डिजिट कौन है, 7। ठीक है, अब हम क्या देखेंगे, 7 को देखेंगे कि वो कितने टाइम में रिपीट करता है, 4 टाइम्स में, तो अब उस नंबर को 4 से डिवाइड करेंगे, 4 से डिवाइड किया, अब इस नंबर का रिमाइंडर चेक कर लेंगे, रिमाइंडर कितना आ गया, 2। अब रिमाइंडर अगर 2 आ गया तो मैं यहां पे सिर्फ क्या देखूंगा, 2 के साथ मेरे को यूनिट डिजिट क्या मिल रही थी, 9, सो मेरी यूनिट डिजिट क्या आ जाएगी, 9। ठीक है,
क्वेश्चन और देख लेते हैं, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। मान लेते हैं कि आपके पास आपकी यूनिट डिजिट निकालना है, फॉर एग्जाम्पल दिस 7 3 8 9 8 टू दी पावर 4 0 5 8। फाइंड द यूनिट डिजिट इन दिस नंबर। ओके, लॉजिक तो समझ आ गया है क्या? 8 8 8 8 8 4 0 5 8 बार मल्टीप्लाई करेंगे और यूनिट डिजिट चेक कर लेंगे। तो अब हमने क्या देखा? 4 0 5 8, ठीक है। अब इसकी यूनिट डिजिट जो है नंबर की, जो गिवन नंबर है, जो बेस में है, दैट इज आर बेस, यस, जो बेस में नंबर है उसकी यूनिट डिजिट 8 है। और 8 यूनिट डिजिट अगर है तो कितने टाइम बाद अपने आप को रिपीट करता है? 4 के बाद, ठीक है। तो इसको 4 से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा? Yes? फिर से रिमाइंडर चेक किया, रिमाइंडर कितना आ गया? रिमाइंडर इज 2। यस, एंड इफ योर रिमाइंडर इज 2, आप क्या पता करेंगे? बस 8 की पावर 2 पे यूनिट डिजिट क्या थी? 4। तो इसका मतलब इसकी जो यूनिट डिजिट होगी वो कितनी होगी? वो 4। समझ आया? ठीक है। तो सर क्या क्या मिला हमें? हमें समझ आया कि यूनिट डिजिट कैसे निकालेंगे अगर नंबर सिंगल गिवन है, ठीक है, राइट मोस्ट डिजिट इज द यूनिट प्लेस। दो नंबर गिवन है तो किस तरह से निकालेंगे? तीन गिवन है तो किस तरह से निकालेंगे? चार है, मोर देन टू है, तो किस तरह से हम यूनिट प्लेस निकालेंगे, ठीक है। और सेकेंड इज व्हाट? सेकेंड इज अबाउट द एक्सपोनेंट्स। अगर सम नंबर टू द पावर सम अदर नंबर्स और सम नंबर वी हैव, सो हाउ टू फाइंड द यूनिट डिजिट एट दिस पोजिशन? सो वी विल यूज व्हाट? वी विल यूज दैट पर्टिकुलर स्लाइड, यू कैन सी। यस, तो मेथड क्या रहेगा? मेथड रहेगा सर, सबसे पहले हम क्या देखेंगे? पावर देखेंगे, दैट इज 98 हियर। सो सर उसके बाद जिस नंबर की पावर है और बेसिकली बेस की यूनिट डिजिट देखेंगे 7। अब 7 में देखेंगे कि 7 अपने आप को कितने बार रिपीट कर रहा है, कितने देर बाद रिपीट करेगा, तो 4 के बाद, तो 4 से डिवाइड करेंगे, ठीक है। 4 से डिवाइड किया तो क्या आ गया मेरे पास? रिमाइंडर आ गया 2। और अगर रिमाइंडर 2 है तो अब देखेंगे 7 पावर 2 की यूनिट डिजिट क्या होगी, that is 49, so unit digit will be 9, so answer is 9. Okay, same kind of situation is here. Okay, so now let's discuss some questions. Okay, try this one. Find the unit digit in this number. So you can say just multiply. When you multiply these two, so unit digit is 2. When you multiply the resultant with this, so you can say unit digit is 2, then 6, unit digit is 24, 4, then again, unit digit is 4, then 28, unit digit is 8, 64, unit digit is 4, 4 9s are 36, unit digit is 6. So finally, you can say your unit digit is 6. That's my answer. Clear? Next question. That is, find the unit digit in the expansion of 2137 power 754. So, sir, 754. Okay, कौन है? 7. So, sir, 7 की तो जो साइकिल है वो कितने बार रिपीट होती है? 4 के बाद. तो 4 से डिवाइड करो. 4 वन ज 4. That's 3, 5, 8, 32, 3, 4, 8, again 32. That is 2. So, अब रिमाइंडर 2. So 7 को 2 बार मल्टीप्लाई करो तो क्या मिलेगा? 49. So unit digit is 9. So answer is 9 in this case. Okay. Next one. And this is your previous year paper. Okay. Question from the previous year. That will be what? What is the unit digit in the expansion of this number? So you can say, sir, first of all, if you observe, what is that number? That is 63 into 15, which is 945. Yes, 945. Okay. और अब यूनिट डिजिट देखी नंबर की तो वो कितनी है? 2 यूनिट डिजिट, ठीक है, यूनिट डिजिट.
तो यूनिट डिजिट की साइकिल कितनी है, अब चेक करो यूनिट डिजिट की साइकिल, अगर भूल जाओ तो जल्दी से ये कर लेंगे, है ना, चार के बाद रिपीट करेगा, तो यूनिट डिजिट की साइकिल है फोर, तो इसको फोर से डिवाइड करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, सो वन, ओके, रिमाइंडर इज व्हाट, रिमाइंडर इज वन सर, ओके, अगर रिमाइंडर वन है तो सर टू पावर वन क्या देगा, टू देगा, तो यूनिट डिजिट कितनी है, टू, दैट्स आवर आंसर, ओके, तो ये आपका यूनिट डिजिट के बारे में इंफॉर्मेशन है कि अगर सिंगल नंबर है, प्रोडक्ट ऑफ मोर देन टू नंबर्स है और एक्सपोनेंट के क्वेश्चन है तो किस तरह से आप यूनिट डिजिट कैलकुलेट कर सकते हैं, ओके, सो दैट्स इनफ फॉर दिस क्लास, इन द नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस अगेन वन मोर इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर योर यूपीएससी सीसेट, ओके, टिल देन थैंक यू एवरीवन, बाय बाय.